Hi friends, good afternoon and welcome to my bird farm Hidden Happiness and welcome to my YouTube channel Hidden Happiness। और आज हम आपको बताएंगे जो हमारा बर्ड फार्म है उसके अंदर क्या ब्रीडिंग प्रोग्रेस है, क्या फिंचेस और लव बर्ड का क्या ब्रीडिंग प्रोग्रेस है। जो लव बर्ड है ये फर्स्ट क्लॉज है इसका, और जो सेकंड क्लॉज में उसने फिर से बच्चे निकाल दिए, उसका भी छोटा सा क्लिप बताएंगे आपको जो क्या ब्रीडिंग प्रोग्रेस है और फिंचेस का। तो चलो ठीक है, चलते हैं अंदर। तो फ्रेंड हमने आपको बताया जो हमारा फिंचेस का क्या ब्रीडिंग प्रोग्रेस है। इधर ला, यहाँ पर देख सकते हो फिंचेस का एक बच्चा है। पर दो अंडे, यहाँ पर दो अंडे दिख रहे हैं और इसके अंदर 1 3 3 6 7 अंडे हैं। इसके अंदर 2 अंडे हैं और इसके अंदर 3 और 6 अंडे दिख रहे हैं। अंदर 3 अंडे हैं, एक अंडा इसके पंख के नीचे रखा हुआ है, नेस्टिंग मटेरियल के नीचे। इसके अंदर 3 अंडे। हमें जैसे आपको बोला कि फिंचेस का ब्रीडिंग प्रोग्रेस, अभी छोटा सा जो हमारा ब्रीडिंग प्रोग्रेस, क्योंकि ठंडी में फिंचेस का ज़्यादा ब्रीडिंग प्रोग्रेस नहीं मिलता है, गर्मी में इसका ज़्यादा फिंचेस का ब्रीडिंग प्रोग्रेस है। तो अभी 1-2 बच्चे निकले दिख रहे हैं और अभी अंडे भी रख दिए, तो शायद नेक्स्ट वीक या करीबन नेक्स्ट मंथ तक दूसरे बच्चे भी आ जाएंगे। छोटी सी क्लिप जो हमने हमारा जो बजीज का है उसका भी हमने आपको बताया। तो ठीक है फ्रेंड्स, अब ये वीडियो एंड करना जा रहे हैं इधर। तो प्लीज़ हमारा वीडियो देखो, लाइक करो, दूसरों को भी बोलो कि सब्सक्राइब करें और जितना हो सके उतना शेयर करो। थैंक यू फ्रेंड्स।